बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू सumreens किचन। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको कड़ी बनाने की रेसिपी बताऊंगी, जिसके लिए चाहिए हमें आधा किलो बेसन, गरम मसाला, 1 चम्मच हल्दी, 1 छोटा चम्मच चाय वाला, काली मिर्च, नमक 2 चम्मच, खुशक धनिया 2 चम्मच, सुरख मिर्च 2 चम्मच और ज़ीरा 1 चम्मच, टमाटर 2 कटे हुए, 5-6 हरी मिर्चें, अदरक लहसुन की पेस्ट 2 चम्मच, दही तकरीबन आप 1.5 किलो ले लें। एक बॉल में दही डाल के उसके अंदर 1 पाव बेसन, ये आधा किलो है ना, इसका हाफ कर लें। 1 पाव बेसन डाल दें इसके अंदर। इसके अंदर आधा चम्मच हल्दी डाल दें। इसको अच्छी तरह इसकी गुठलियाँ निकाल दें, बिल्कुल इसको क्रीम की तरह कर लें। दही आपका खट्टा होना चाहिए, चाहे आपका अगर घर में मीठा दही है तो उसको 2 दिन रख के फिर बना लें। जितना अच्छा खट्टा दही होगा उतनी अच्छी आपकी कड़ी बनेगी। ये दही का मिक्सचर आपका तैयार हो गया। अब कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच या 1 कप आप ले लें, आपको जितना मतलब अपने अंदाजे से घी ले लें, ऑयल। घी गर्म हो जाए तो इसके अंदर प्याज डाल दें। प्याज लाइट ब्राउन होना शुरू हो जाए तो इसके अंदर अदरक लहसुन की पेस्ट डाल दें। लहसुन अदरक को 5 मिनट भूनें, खुशबू आने तक। तो लहसुन अदरक भुन गया, इसके अंदर टमाटर और सब्ज़ मिर्चें डाल दें। अब इसके अंदर मसाले ऐड कर दें सारे। इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करें।
टमाटर को हल्का हल्का पीस लें। 5-7 मिनट इसको पका के आपका तैयार हो गया। इसके अंदर ये दही वाला मिक्सर डाल दें। जितना ये डाला ना उतना ही इसके अंदर पानी ऐड कर दें। इसको तेज़ आंच में ना 1-2 उबाले देके ना इसको हल्की आंच कर दे। हल्की आंच पे तकरीबन इसको 2 घंटे पकने दें। पकौड़ों का मटेरियल तैयार करने के लिए हमें चाहिए 4 अदद आलू कटे हुए, 2 हरा प्याज बारीक कटा हुआ, 2-3 प्याज बारीक कटे हुए और 3-4 सब्ज़ मिर्च, थोड़ा सा धनिया, अनारदाना धुला हुआ साफ़ सुथरा, पिसा हुआ धनिया, ज़ीरा 1 चम्मच, नमक 1 चम्मच और सुरख मिर्च 1 चम्मच और थोड़े 2 चुटकी मीठा सोडा, 1 पाव बेसन। बेसन को बोल में डाल लें। इसके अंदर सारे मसाले डाल दें, अच्छी तरह हिला लें। सारी सब्जियां इसके अंदर डाल दें। इसमें अब थोड़ा सा पानी डालते जाएं। इसको पानी ज़रूरत के मुताबिक डालें। आपको लगे कि ये पकौड़ों का गाढ़ा सा मिक्सचर तैयार हो गया तो बस ठीक है, तकरीबन आधा गिलास पानी डाल लें इसके अंदर। तो पकौड़ों का मिक्सचर तैयार है। इसमें मैंने थोड़ा सा ना गाढ़ा रखा है क्योंकि सब्जियों ने भी थोड़ा सा पानी छोड़ना है। इसको तकरीबन आधे घंटे के लिए रख लें, बाद में इसके पकौड़े फ्राई कर लें।